राम राम भाई, दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल है। हाँ भाई, उसकी टाइपिंग चल रही है। कमेंट आवा थे भाई, मैं बाट मत आई भी टेम बता दूँ 12:34 पर 12 है दोस्त। बता भाई किस प्रकार के चल रहा था। डेमो टेस्ट भी हुआ है। हाँ 2 मिनट का डेमो टेस्ट। फिर उसके कितनी देर बाद हुआ वो मेन एग्जाम? उसके थोड़ी बहुत देर बाद ही कंफर्म करके शुरू कर दो बस। ठीक है भाई, क्या कुछ प्रोसेस है दोस्त बता भाई, कि मैं जो तेरे डाउट थे वह और आगे दूर कर, ताकि कल परसों जो बच्चे आओ उन्हें मदद मिले। भाई ये बस जो मतलब लाइन रिपीट ना होनी चाहिए एक तो तेरी, और एक लाइन वो ना होनी चाहिए मिस होना चाहिए, बस यही मेन है। लाइन रिपीट ना हुआ है, मिस ना हुआ लाइन तेरी। अच्छा हाँ बस। और भाई कीबोर्ड वगैरह सही चल रहा है? हाँ वो तो चेक करने के लिए ट्रायल में देते हैं। फ़ॉन्ट साइज है? फ़ॉन्ट साइज तो छोटे ही है, ज़्यादा कुछ ना है, मीडियम है सब। अच्छा, कुछ ध्यान रखने योग्य तना कुछ लग गया हो जो बालक काल ध्यान दे ले इसकी भाई दो लाइन यही सबसे होंगी, मेरी भी एक होगी लाइन। अक्सर मोटे हैं या बारीक में है ज़्यादा? मीडियम में 14 फ़ॉन्ट साइज होगा। 14 ले मैं बताऊं काम ही अच्छा चल नुए कर लेंगे ठीक है बात के है ना, कोई बात नहीं हुआ बोल दे फेसना रहने दे अपने फेस ले तो बालक बता देखें जा करो। पढ़ा रहा हूं, बालक देखें काम गलत हुआ भाई। टाइपिंग आ रही है सही मुश्किल है, और जो बालक है क्वालिफाई कर जाए उसके पूरे चांस हो जाएंगे। ये दिक्कत है, एक तो ये पुलिस वाले ने बात ही बेरा को ये अंडे जा अपने एक तो ही नंडना चाहिए। दूसरी बात क्या है, जो मतलब फ़ॉन्ट साइज गना छोटा है, और जो वह लाइन जो पीपल एक लाइन में अगली लाइन में फिर पीपल तब कहीं लाइन स्किप हुआ है। पहले बैच चढ़ा दो रहा ना से अगले बैच चढ़ा जो पास हो जाए वो लग जाएगा, और बाकी उन्हें मूझ लो। चलो काम कौन सा भाई, काम तो बता दे। मैं बड़ा कान पढ़ा रहा हूं, काम भी नहीं बता सकता दोस्त, तू बता भाई। भाई देख कीबोर्ड सारा बेस्ट है, एक नंबर, कोई दिक्कत को नहीं। तेरा कौन सा काम है? सरसाना है सरसाना ही सारा हरियाणा का। इसार बिच पड़ी सरसाना है। हाँ। चलो बता भाई, ये भी बता भाई देख कीबोर्ड बहुत बढ़िया है, एक नंबर का, कोई दिक्कत को नहीं। पैसे तो फुल बड़ा है, वह दिक्कत को नहीं कि दूसरा का टाइप करना पड़ जाए। फुल बड़ा है, लाइन में इसको थोड़ा ध्यान रखना, कैपिटल वर्ड ज़्यादा है। लाइन में इसका ध्यान रखना, कैपिटल वर्ड ज़्यादा। हिंदी बोल ले, यूपी बिहार वाले भी समझ लेंगे हिंदी। अरे जो अपना न्यूमेरिक है, न्यूमेरिक भी फुल है, ठीक है। बाकी कोई दिक्कत नहीं, पैसे आसान है भाई, प्रैक्टिस कर रखी है बढ़िया। पैसे आसान है, प्रैक्टिस जिसकी हो रही है आसान है। हाँ आसान है उसका। क्या ध्यान रखना है गलती के लाइन मिस ना हो जाए, सरनो मोटी दिक्कत लाइन मिस की है। सबसे बड़ी समस्या लाइन मिस की। लाइन मिस नहीं होनी चाहिए, लाइन मिस होगी तो सारा नाश ही हो जाएगा, मान ले। अच्छा, लाइन मिस होते नाश हो जाएगा। तेरा किसा रे आया, किसा नंबर का भाई मेरा अपना बढ़िया हो गया सिस्टम। तो भाई का बढ़िया हो गया। भाई ने बताइए कि और गलती ना करे, लाइन मिस का ध्यान रखियो। लाइन मिस का बाकी ये कीबोर्ड का बोर्ड और सोदा नंबर का कीबोर्ड है, कोई दिक्कत को नहीं, सारा फ्रेश कीबोर्ड है जमा, बहुत बढ़िया कीबोर्ड। तेरी ऊँ टाइपिंग की स्पीड कितनी थी? 8 कितनी है? टाइपिंग की भाई मेरे 55 और 60 की बीच में ही आठ है पूरा, यही मतलब नहीं तो इन्होंने बता रखे कितना स्टॉक दिया है मैंने, अब कोई डिसाइड कौन कर सकता है कितने। तेरी हिसाब से एवरेज तेरी 58-57। चलो भाई, बहुत कम उम्र में भाई ने दुम्मट है। कितने नंबर बना एग्जाम में? नंबर 73 है भाई। 73 कैटेगरी EWS तो अच्छा होगा भाई। एक नंबर का शरीफ सा बालक लग गया। तैयारी कित करी थी एग्जाम की? छोटू राम टाइपिंग सेंटर हिसार करी भाई। छोटू राम टाइपिंग सेंटर हिसार है एग्जाम की। एग्जाम की करी कैरियर बूस्टर हिसार। करियर बूस्टर हिसार कैरियर विल पे बैच लिया था। कैरियर विल राकेश यादव गुरु जी का बैच लेकर था। भाई के नाम है? राहुल कासवान। जबरदस्त भाई ने एक नंबर की जानकारी दी। बड़ा फायदा होगा दोस्त इस वीडियो का हो रहा। ओके भाई, तेरा भी फायदा हो, उम्मीद करा भाई का सिलेक्शन हुआ है। आओ। अच्छा, काम कौन सा है? ठंडा एडी मांडोठी मातने दलाल चीते हैं भाई ये। तो देखो और कोई भाई मिला अपना हो गया क्या टाइपिंग वाला सिस्टम? कौन सा काम भाई? और मित्राऊ दे चाऊ दिल्ली दो का खतरनाक माहौल है भाई। 2 काम ये खतरनाक है। लो भाई, ये 2 भाई हो रहा अपने बीच अच्छा कसूता गात बना रहा। कौन सा काम है भाई? वो चंदी ले भाई कसूते भाई 80 साल 80 वाले फांसी गाल लेंगे जो भी बवाना दो रहा खतरनाक गांव वो चंदी दरियापुर भाई। 2 चबा के गांव है। तो बता भाई दोस्त कैसा रहा माहौल है? भाई एक नंबर था, कत्ती आसान पैसेज है, 1-2 न्यूमेरिकल हैं और घबराना नहीं है, बस कत्ती आसान है। एक भाई कह रहा था ही फिट था काम तो बताई ना बोला पूरी की पूरी लाइन छूट गई। तैयारी बढ़िया जी भाई लाइन छूटने का यो ध्यान रखो, लाइन की यो एक तो प्रेशर बन जाए दे मैं पहला गणाए वही का ध्यान रखो, थोड़ा ध्यान तक रखोगे कोई गणी वो नहीं है बड़ी बात, आराम तुम्हारी हो कच्ची कोई दिक्कत नहीं आवा। तेरे हिसाब से क्या गलती करें बालक? गलती भाई घबरा जाए बच्ची। अच्छा, घबराना नहीं है, कोई प्रेशर वाली बात ना लियो, गणी आराम से बैठ के अपना 2 टेस्ट चेक कर लियो, कीबोर्ड सही चल रहा है ना, अपना ना चलता तो उन्हें बदलवा सका, बदलो बढ़िया बदला है बता दे उनका जी। चलो भाई, बहुत बढ़िया भाई ने एक नंबर की जानकारी दी। दोस्त तेरा काम? भाई 80 साल 80 बता दोस्त कैसा भाई क्या चल रहा है? कोऑपरेटिव स्टाफ है, ठीक है। और भाई किसी ने कीबोर्ड तो दिक्कत हो तो 2 बार चेंज कराओ, 3 बार चेंज कराओ, कभी कोऑपरेटिव स्टाफ है कई बार चेंज कराओ, कितनी बार करवाओ चेंज? कई बार चेंज कराओ। और भाई टाइपिंग का है अच्छा टाइम दे शुरू में प्रैक्टिस का सही आधा घंटा मिल गया था हमने, आधा पौना घंटा सही आपने प्रैक्टिस करके देख लो, कीबोर्ड आराम से देख लिया अपना,
फिर भाई टाइपिंग स्टार्ट हुई थी, ऊपर टाइम तारा था 10 मिनट का था। नू है भाई गलती नहीं आनी चाहिए, बालक नू है 50-50 60-60 की स्पीड मार रहे हैं, लेकिन 15-15 गलती गिरा हुए हैं, उस चीज़ का कोई फायदा नहीं है। आराम से बिना गलती का टाइप करो, गलती आसान पैसे जाओ है, थोड़ी बहुत न्यूमेरिकल हैं, नंबर स्पीड पे इतना वो ना करे, स्पीड पे नहीं, एक्यूरेसी मैटर करा भाई। भाई तू 40 की भी मार देगा, उमा भी पार है, तू 60 की मारेगा, 10 गलती करते हैं, 15 करते हैं, बात बराबर रह जाए भाई। बराबर आ जाएगी। दोनों एक्यूरेसी फोकस रख कर टाइपिंग करो, स्पीड का चक्कर में ना पड़ो भाई, जो एक्यूरेसी टाइपिंग करेगा उसको क्लियर है। एक्यूरेसी है में सब जरूरी वो है, एक्यूरेसी को अपने स्पीड के चक्कर में गलत करने नुकसान हो जाएगा। करना पड़े नहीं भाई, स्पीड में गलती आऊंगी यार, गलती आन गए। एक भाई भी कहे बोले 55-56 स्टॉक मारे मैंने, पूरी लाइन मिस होगी बोले। वो क्या भाई फेल हो गया भाई, गणी कर रहे हैं, लाइन में भाई आदि किताब है लाइन। एक भाई और मिला था, वो भी कहता बोले सबसे बड़ी गलती भाई लाइन मिस की। बिल्कुल भाई ना ध्यान रखो लाइन की, यह सबसे बड़ी मिस्टेक है, मैं डिस्क्वालीफाई हो जाओगे अगर लाइन मिस कर दी। चलो यो है भाई, चलो और कोई भाई। दिक्कत भी नहीं आओगी। बहुत आराम बढ़िया से। जानकारी दी ना भैया ने। बाकी कितना सीखी इतने टाइपिंग है? भाई मैंने सीखी थी बवाना मास्टर से टाइपिंग। माँ सरस्वती बवाना भाई, ठीक है, गोल करना भाई है पहलवान। पहले आँखों बात करी देगी, फिर दिमाग चलाया भाई ने। मैं भाई सार से क्या करता, जगदम्बा टाइपिंग से। जगदम्बा टाइपिंग है। हाँ चलो भाई बहुत बढ़िया काम चला। तो नंबर कितने का था एग्जाम में? भाई मेरे 80। वो तरीका है तो कमाल कर रहा है यार। कम है भाई, 70 नंबर है। 70 नंबर है, जबकि शकल तो ऐसा लग गया तेरे 80 बढ़ाई का 70। चलो पहले और बड़ी खुशी हुई भाई, ठीक है फिट भाई, बहुत बढ़िया। लो भाई एक और भाई आ गया, चेक की बुशट पैर के। ICS जिंदाबाद। सबसे पहले भाई नुका, पहले यो रुका मारूंगा। गांव फतेहाबाद है। हाँ फतेहाबाद में भाई, गांव कौन सा? कानी खिड़ी के भाई। चलो भाई बताओ भाई किस तरह बालक भाई छोटू राम टाइपिंग में तैयारी करी भाई सारे। इशारे हाँ, एक हो रहा था भाई जो पहली बुक है ना उसमें तो जमा सिंपल बुक है, वही था भाई सेम टू सेम। छोटू राम टाइपिंग की जो बुक में था नू का नू आ रहा था। परसेंटेज, हाँ ना परसेंटेज भी कुछ भी ना, ब्रैकेट थे अच्छा जमा सिंपल है भाई, वर्ड थे जो डिफिकल्ट वर्ड भी कौन थे, जमा अपने सुनेड़े वर्ड देखने की लोड को नहीं। कल जो बालक आप के ध्यान रखे तना लग गया गलती करते हो बच्चे भाई कुछ को नहीं, बस स्पीड का ध्यान रखो, यूँ ना सोचो भाई मैं ज़्यादा उस ब्रैकेट पे ध्यान दूँ, वर्डा पे ध्यान दूँ। अरे कड़े जा ले होंगे तेरे स्पीड पे बस स्पीड पे भाई रखो। अरे भाई उस पर ध्यान रखियो, टैब टैब पर ध्यान रखियो। मोस्टली बच्चे मैंने देखे साइडा में टैब को दापन लाग रही, जो शुरू में टैब आओगा और फिर जो हर पैरा पे टैब दाबना है, तो मोस्टली बच्चा टैब को दापे भाई, वो मेन गलती है, क्योंकि उससे सारा पैरा गलत हो जाए भाई। टैब दाबना बैक स्पेस स्पेस है ना, जो स्पेस का ध्यान रखियो, ठीक है। सही बात लगेगी भाई। एक तो काम हाँ चलो बैक स्पेस आड़ा है सिस्टम। बैक स्पेस सारा भाई बैक स्पेस है, वो फुल है। अब 2 मिनट पहला भाई जिस तरह ट्रायल जो होगा उसमें सारी वर्ड देख लियो, ट्रायल टेस्ट हुआ उस टाइप अपना कंफर्म हो जाए सारी चीज। मतलब खुद के सोचे वर्ड कोई भी ABCD दाब के देख ली, वो आओगा। कितने कराया भाई? एक पेज कर दिया भाई पहला, उसमें 0 गलती है भाई, एक भी गलती। एक पेज मतलब कितने स्ट्रोक्स हो गए हैं उसमें यार, क्या बताऊँ अप्रोक्सीमेटली तो मतलब 37 38 नहीं 37 ये लगा ले 1800 वर्ड थे पहले पेज में, और पीछे और थे लगा ले आधा पेज वो था, इनमें लगा लो 2500। हाँ 2500, हाँ 2500, हाँ 2500 या 3 पेज पलटना है। हाँ पेज पलट के भी है भाई, एक पेज पूरा है उस साइड में आधा पेज हो। स्पेस सही है, ऐसा तो कुछ ना है ना कि कहीं लाइन वगैरह बोलने का काम हो बीच में। ना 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 मतलब पैराग्राफ जो आ है उसके वर्ड कैसे स्पेस उनमें सही है, लाइन आगे बीच। हाँ लाइन सही है, वो कोई नहीं जिस तरह कंफ्यूजिंग वाली भाई डबल लाइन आ गई, वो कुछ को नहीं भाई, वो ना वो कुछ को। तू क्वेश्चन पूछा था, रुक जा वो भी पूछा एक। जो पूछता कि क्वेश्चन पेपर किस मतलब प्रिंटिंग सही पढ़ी थी यार, प्रिंटिंग है प्रिंटिंग है, जो अपने वो फॉन्ट बढ़िया भाई, जमा जिसका चश्मा कर रहे हो आराम से पूरे बड़े तना देख अरे हाँ ओ भाई पूरे बड़े भाई भाई रे मैं एग्जांपल बता दूं मैं तने, इस तरह एग्जांपल बता चल रहे हैं आधार कार्ड। मेरा आधार मेरी पहचानी जितने वर्ड है ना, नहीं वर्ड देख ले भाई, ये देख लो नाम ना दिखाता बस, ठीक है भाई। इतने भाई इतने बड़े वर्ड ये देख लियो, इतने बड़े वर्ड है मेरा आधार पर के आधार कार्ड देख ना दिखाया ना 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 गलत है। चलो भाई कितने तैयारी करी एग्जाम की? एग्जाम की तो भाई ICS से बता दिया, ICS की एरिया टाइपिंग छोटू राम है, टाइपिंग छोटू राम भाई, इशार में चीते छाएंगे भाई के नाम है विक्रम भाई ने जबरदस्त जानकारी दी कसुलू का भाई की। राम राम भाई सारे भाइया ने भाई राम राम। कौन सा गाँव है? फतेहाबाद। फतेहाबाद भाई। आवाज तो मेरा लाग जाए थारा भी। गाँव कौन सा है? कुंबर है भाई, फतेहाबाद। कुंबर है। चलो बता दोस्ते किस प्रकार का माहौल है भीतर के, कुछ चल रहा है मामला? ऑफलाइन पेपर मिलेगा थाने, इसमें होगी मतलब आज तो शायद 3-1000 करेक्टर होंगे। पहला 2 मिनट का ट्रायल होगा, 2 मिनट के ट्रायल के बाद में सिस्टम चेक करोगे कीबोर्ड माउस सही काम कर रहा है नहीं कर रहा, फिर उसके बाद में 10 मिनट का आपका एक्चुअल पेपर होगा, ठीक है। उसके
उसके बाद वो प्रिंट आउट निकाल के आपके साइन करवा लेंगे, बस इतना ही काम है। और उनके आपके काम है, मतलब मेन अपना यही काम है। पहले ट्रायल होएगा 2 मिनट का, फिर 10 मिनट का रियल पेपर। 10 मिनट का ही 10 पेपर है मिनट का तब यार आए तक घंटा वो जो अपने काम है ना पुलिस वाले, वो सारा डन करके फिर बच्चों को निकाल रहे हैं बाहर। प्रिंट अच्छा। आउट लेके साइन लेके जो काम है वो पहले पूरा कर रहे हैं अपना, फिर बाद में एग्जाम में भाई कुछ ध्यान देने योग्य बात, कुछ गलती कर रहे हो बच्चे। जल्दी भाई जी, क्योंकि इसके एरर के ज़्यादा कटते हैं, तो मतलब एक्यूरेसी 100% रखनी है अपनी खुद की और आराम से करना है। मान लीजिए कि बस यही बात एक्यूरेसी रखनी है। एक्यूरेसी रखनी है, एरर कौन करनी है? एरर के एक एरर का ही कटता है, तो एरर नहीं करने बस। अच्छा अच्छा हाँ। बाकी सब बढ़िया चल रहा बाकी है सब अंदर। सही है भाई जी। तने कित करी टाइपिंग की तैयारी? भाई मैं तो सेंटर में जाया करता है यार, फिर मैं अभी घर ही करी है। अच्छा हाँ। और एग्जाम की भाई? एग्जाम की तो मैंने खुद से करी है यार। खुद तो चलो भाई बहुत बढ़िया जानकारी दी भाई ने। Thank कि you और भाई। पूछना हो भाई तुमने बेटे? थैंक यू। क्या नाम है? रमन है भाई जी। रमन भाई है, रमन वर्मा। हाँ थैंक जी। यू तेरा जानकारी तो तन्ने दिया यार।